राम राम जी। और सब ठीक ठाक। सब ठीक ठाक है, बढ़िया। हमें भी यही उम्मीद है कि आप लोग करेंगे और स्वस्थ रहेंगे और अच्छा रहेंगे। हमें भी यही चाहिए, ऐसे योग आप लोग करा करो और स्वस्थ और तंदुरुस्त रहा करो। तो ठीक है, आज मैं आपको खराटे के लिए भी बता दूंगा, आपको शुगर के लिए भी बता दूंगा, ताकि आपको दोनों में ही लाभ कर जाए। शुगर में भी, खराटे में भी। तो तो आओ हम मेरे साथ ऐसे करो। ऐसे लेट जाओ, देखो, हाँ इधर लेट जाओ। हाँ हाँ, इधर आप लेट जाओ, उधर आप वो लेट जाएंगे। हाँ ऐसे लेट जाओ। तो ऐसे सर्वांग आसन आप कर लिया करो। इसमें हमारी ना श्वास मध्यम गति से चलती रहती है। तो जब तक हमारा शरीर की क्षमता बनता है तब तक हम इसको एकदम सीधा ऐसे रखते हैं। हाँ 5 मिनट तक आप कर सकते हो, पर वैसे 2 मिनट बहुत है। फिर उसके बाद दोबारा फिर कर लो। ये 5 बार तक आप इसको कर ले। फिर धीरे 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 आप ऐसे नीचे को आ जाए। फिर ऐसे तो ये हलांग आसन ऐसे करते हैं, बिल्कुल सांस बाहर को निकाल देते हैं। फिर अंगूठा हमारा पैर जमीन पे टच हो जाएगा। तो इससे इस भाव से, इस तरीके से ऐसे आप जब करेंगे ना, बहुत अच्छा, बहुत रिलीफ मिलेगा। तो जब भी हम उठते हैं तो ऐसे बाएं तरफ से लेते हैं, ऐसे करवट लेके ऐसे हम उठ के बैठ जाते हैं। हाँ ऐसे बैठ जाओ। तो अब जो है उज्जाई करो। कर लेते हो ना? नहीं आता है? ना। देखो ऐसे करो। कई बार यहाँ में फंसता है तो नहीं बन पाता है। तो इस तरह से गले का अंकुचन ऐसे करके ऐसे हम खींचते हैं सांस को अंदर। देखो फिर एक बार देख लो।
इस भाव से इस तरीके से ऐसे आप कर लोगे ना तो आपको खराटे भी नहीं आएंगे, बहुत बढ़िया नींद आएगी आपको। तो ऐसे कर लिया करो। अब ऐसे बैठो जैसे कि हमारा गला खुल जाता है, बिल्कुल जाम पड़ा रहता है। तीन बार करते हैं, 3 बार ऐसे लार जेब पे आ जाती है तो उस लार को हम अंदर को लेते हैं। इस गले को ऐसे ऐसे हम ऐसे ऐसे कर लिया करो, ऐसे ऐसे कर लिया करो, ठीक है। फिर हाँ कोई बात नहीं, नाक में घी डाल लिया करो, ठीक है। 3-4 बूंद इसमें 3-4 बूंद इसमें डाल लिया करो। अड़ू का तेल डाल लिया करो। ज़्यादा कफ कोल्ड है तो घर में बना सरसों का तेल है वो 3-3 बूंद डाल दिया करो। 3 बूंद इसमें 3 बूंद इसमें में ऐसे खींच लिया करो। अब देखो बैठो ऐसे, हाँ बंडू का आसन करो। ये देखो ऐसे ऐसे लंबी सांस लेके बाहर को निकाल दो, ऐसे। तीन बार से 6 बार तक ऐसे कर लिया करो। 6 बार तक कर लोगे ना बहुत है। आप बढ़ाना चाहते हो तो बढ़ा सकते हो, बढ़ा के कर सकते हो ऐसे। ऐसे आप कर लिया करो। अगर पेट में आपके गैस है, कब्ज बनी रहती है, सूजन भी हो जाती है, तो दबाने में पेट हमारे में ना दर्द होता है। यहाँ आपको दर्द हो रहा हल्का हल्का ना, हाँ तो ऐसे आप करोगे तो ये दर्द हट जाएगा। वो गैस का दर्द होता है, हथड़ियों में सूजन सी बन जाती है, इसकी वजह से हम जब दबाते हैं तो दर्द होता है। तो ऐसे ये आप कर लिया करो मंडूकासन। शुगर तो ऐसे भागती है कि बस पूछो मत, एकदम डाउन हो जाती है। ऐसे बैठ जाओ। ऐसे करते हैं ना इसको, ये हमारा ये दब जाता है, ऐसे दबता जैसे गन्ने को हम कोल्हू में डाल के ऐंठ देते हैं ना, जूस निकाल देता है। इस तरह से ये ऐसे करते हैं ना तो इसका जूस निकाल देता है, एकदम शुगर भाग लेती है। ऐसे आप देखो, ये हाथ ऐसे लगा लिया,
हाँ, इतना ही आप कर लोगे ना, आपका खराटा शुगर नहीं रहेगी, भाग जाएगी। अरे तो रोग ऐसे भागता है जैसे मनुष्य को देख करके खरगोश भागता है, इतनी तेजी से भागता है। पर जब हम करेंगे ना तब, नहीं तो वो तो अपना जगह घर बना ही लिया है। वो भी कहता है कि अच्छा घर मिल गया है, अच्छा दरवाज़ा मिल गया है, यहीं से हम देखते रहते हैं और खाने को मिलता रहता है, खा लेते हैं, फिर अंदर ही हम बैठ जाते हैं। वो भी खुश हो जाता है कि अच्छा घर बार मिल गया है। ऐसे हमें भी कहीं खाने को मिल जाए ना तो अच्छा है, यहीं खा के अपना सो जाते हैं, फिर खा के फिर सो जाते हैं। तो हम भी कहते हैं अच्छा है। वही तरह हमारा रोग हमारे घर में अंदर बैठ जाता है, वो कहता है अच्छा घर मिल गया है, बढ़िया जगह मिल गई है, अब हम यहीं रहेंगे। तो आप लोग जब ऐसे करेंगे ना तो वो नहीं रहेगा, भाग जाएगा। पर जब करेंगे तब हिरासा मत करो। रोगों से हिरासना नहीं चाहिए, उससे लड़ना चाहिए। लड़ो, आज नहीं कल भाग जाएगा। तो कपालभाति कर लिया करो। 15 मिनट कपालभाति कर लो, 5 मिनट भस्त्रिका कर लो। लंबी स्वर में सांस लो, लंबी स्वर में छोड़ो उसको। फिर अनुलोम विलोम कर लो, नस नाड़ियाँ हमारी तंदुरुस्त कर देता है ये। देखो, इस भाव से, इस लय से ऐसे आप लोग कर लिया करो। एकदम खुशहाल जीवन बीतेगा, तंदुरुस्त रहोगे। हमें भी बड़ी उम्मीद रहती है, आप लोग देखोगे, आप लोग करोगे, आप लोग स्वस्थ रहोगे, आप लोग खुशहाल रहोगे तो हमें भी बहुत खुशी होएगी। हमने किया है, सब लोग भगाया है। ठीक है, ऐसे आप लोग कर लिया करो। ठीक है, राम राम, नमस्कार।